वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल ऑफिशियल मुसाफिर पे। और दिल से स्वागत है आपका हमारे नए से ब्लॉग में। तो आज हम निकले हैं वलसाड़ की ओर। मेहुल, नीरव और परिमल के साथ आज हम निकले हैं कुछ सरप्राइज वाला सीन देने के लिए। तो बने रहिए लास्ट तक, क्या सरप्राइज आने वाला है वो। और हम लोग अभी यहाँ पहुँचे हैं वलसाड़ गुंडला। तो बने रहिए, क्या सरप्राइज है हमारा, बाद में पता चलेगा। अभी हम लोग आ चुके हैं वलसाड़ सिटी में। कुछ सरप्राइज सीन होने वाला है आज नीरव के लिए और सभी के लिए। क्या सरप्राइज है वो तो आपको दिखाने के बाद ही पता चलेगा। सभी के लिए सरप्राइज है। ये रहा वलसाड़ का ट्रैफिक। ayam bola apa? नीरव महला। तो गाइज ये रहा अंदर का नज़ारा। सेकंड हैंड गाड़ी है लेकिन टॉप कंडीशन में। If you are like the video, please like, share and subscribe. Thank you so much.